अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जनाब एक बार फिर माशाल्लाह नागरा माशाल्लाह पाठ लियांदी ने खूबसूरत और माशाल्लाह नायाब तोहफा ने और माशाल्लाह पाठ बिल्कुल तोता फेस ने बिरा वाइट अख दे और पाठ दे माशाल्लाह कन्ना दे लापर भी चेक कर सकते हैं, चंगे लंबे कन और खूबसूरत माशाल्लाह चीज़ है, हर पॉइंट वालों माशाल्लाह ज़बरदस्त है। तो बिल्कुल शाम हो गई, मैं क्या भाई ने वीडियो बना के सिर्फ चेक करवा दईए। तो ऊंचाई की गल की जाए, ऊंचाई जनाब 37 तो 38 इंच माशाल्लाह की ऊंचाई ने, मूँह 6 दंद है और माशाल्लाह पाठ की वेल भी चेक कर सकते हैं, चंगी लंबी वेल चे और जिंदा वेट भी पिरा कम अज़ कम 50 तो 60 kg माशाल्लाह जिंदा एदा वेट भी है। तो पैर बिरा बनने क्योंकि तुमने वीडियो बना के चेक करवानी होंगी है। तो गब्बड़ भी है जनाब, कोई 2 महीना की माशाल्लाह चेक कर सकते हैं। हवाना भी तुहानू चेक करवा रहे हैं। शाम होगी, मैं कहा जी वीडियो बनती है थोड़ी बना के तो सिर्फ भाई ने चेक करवा दईए, लेकिन फिर असीं तुहानू खाली बना के दे रहे हैं। तो खूबसूरत माशाल्लाह पाठी ने तो लो बिरा चारा भी खवा के विखा रहे हैं कि माशाल्लाह सेहतमंद और माशाल्लाह एक्टिव ही ने। तो यह बिरा पाठी ने अगर किसी अयाली को चले जाओ ना, रेवड़ वाले को, तो ये नाल दी अगर वो पट खड़ी हो या किसी फार्म वाले को कम अज़ कम 80-80 90-90 हज़ार रुपया डिमांड कर लेंदे और वड्डे हाइट कद पाठी ने छोटे मोटे हाइट कद वाले बिरा ना समझा है। अगर हाँ तो इस तरह लगता है तो मेरी लोकेशन पर आओ। मेरी लोकेशन लुडन शहर डिस्ट्रिक्ट विहाड़ी लुडन मेन अड्डे ते UBL बैंक और PSO पंप के सामने जनाब इत्ते आके भी तुसी खरीद सकते हो। ठीक है बिरा, वड्डे हाइट कद ने थोड़ा जिहा रेट भरना पौसी, लेकिन नस्ल क्वालिटी माशाल्लाह हर पॉइंट लो माशाल्लाह ज़बरदस्त ने और नस्ली चीज़ ने। तो जिस बिरा चाहिए जनाब स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं।